अस्सलाम वालेकुम। तो आप तमाम व्यूअर्स कैसे हैं? होप अच्छे होंगे, अल्लाह का शुक्र है मैं भी ठीक हूँ। तो उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी ठीक होंगे। तो मैं बना रही हूँ वेजिटेबल शिमला मिर्च और बंद गोभी की, और बहुत ही मुख्तलिफ तरीके से बना रही हूँ। मुझे लगता है आज तक किसी ने ये इस तरह की नहीं बनाई होगी, तो ये मेरी फ़र्स्ट वीडियो है जो मैं बना रही हूँ। इसमें मैंने सबसे पहले प्याज को और लहसुन को फ्राई कर लिया, फिर उसके बाद इसमें डाला मैंने ज़ीरा जो सा होता है वो डाला है, साथ मैंने इसमें मेथी दाना जो सा होता है वो डाल दिया है। फिर इसके बाद मैंने इसे अच्छे से फ्राई किया था, क्योंकि मेथी दाना जो सा वो फ्राई हो जाए तो फिर उसकी खुशबू ज़्यादा अच्छी आती है। इसके बाद फिर मैंने इसमें पेस्ट डाला था, मिर्ची और टमाटर का पेस्ट डाल दिया था, और साथ ही मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाला था, क्योंकि प्याज़ों से वो साइड से ब्राउन होना शुरू हो गया था, तो ज़्यादा ब्राउन ना हो जाता, इसलिए मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया था। फिर इसके बाद मैंने इसमें डाले थे मसालों में मैंने डाला था नमक, डाला था लाल मिर्च, डाली थी हल्दी, डाली थी काली मिर्च, डाली थी, और साथ मैंने अदरक पाउडर डाला था। तो मैंने अदरक दूसरा नहीं डाला, तो इसलिए अदरक पाउडर डाल दिया इसमें। और ये तमाम मसाले इसमें डालने के बाद मैंने थोड़ा सा पानी डाला, क्योंकि जो पहला पानी मैंने डाला था वो ड्राई हो चुका था। फिर मैं थोड़ा सा पानी और डाला और इसे अच्छे से मैंने पका लिया। मसाले को पकाने के बाद मैंने इसमें डाला है कीमा। ये कीमा मैंने पहले ही पका के रखा हुआ था, साथ इसमें आलू भी हैं। तो ये दोनों चीज़ें मैंने मिक्स इसमें कर ली अच्छे से। और ये आप स्किप भी कर सकते हैं इसकी जगह, अगर ना भी डालेंगे आप कीमा वगैरह तो वैसे भी सब्ज़ी पकाएंगे तो बहुत ही मज़े की बनेगी। तो इसके बाद फिर मैंने इसमें डाल दी सब्ज़ी जो मैंने चॉप की थी, और इसमें था शिमला मिर्च है, और साथ मैंने इसमें डाला है बंद गोभी को डाला है। ये ब्रीक ब्रीक मैंने चॉप किया, आप चाहें तो इसे कट भी ब्रीक ब्रीक कर सकते हैं, और ये बहुत ही मज़े का सालन बनता है। फिर इसको मैंने कवर करके रख दिया 15 मिनट के लिए, और 15 मिनट के बाद जब दोबारा इसको देखा तो बिल्कुल हमारा सालन बनकर तैयार हो चुका था। लेकिन अंदर से मैं देखती जा रही थी, क्योंकि साथ लगने का इसका डर होता है, तो इसलिए 15 मिनट के बाद फिर मैंने इसको बंद कर दिया आँच को। और ये देखिए कितने मज़े का हमारा सालन जो है वो बनकर तैयार हो चुका है। इसे आप चम्मच के साथ वैसे भी खा सकते हैं प्याली में डाल के, और या फिर रोटी के साथ खाएं, या मकरोनी बनाकर उसके ऊपर डाल के खा सकते हैं। बहुत ही मज़े का ये बनता है। होप आपको मेरी वीडियो पसंद होगी। अल्लाह हाफिज़।